अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़ैन खालिद है। मैं इधर रावलपिंडी से आया हूँ, इधर सीपीटी के पास। मेरे जो हैं काफ़ी प्रॉब्लम थी, खिंच पड़ती थी नेक में और बैक में। तो अभी मैंने इनसे इलाज कराया है, तो अब मैं काफ़ी जो है बेहतर महसूस कर रहा हूँ। ये बाकी दवाइयों वगैरह और टीकों वगैरह से बेहतर इलाज है ये सीपीटी के। ये है गुलरेज़ फ़ेज़ 3 के अंदर।